हेलो नैना राजपूत जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। नैना राजपूत जी, आपका फ़ोन आया है। प्लीज़ टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। आपकी मम्मी फ़ोन कर रही है नैना राजपूत जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। नैना राजपूत जी, आपकी मम्मी फ़ोन कर रही है, बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे। उनको दवाई लानी है। नैना राजपूत जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपकी मम्मी की कॉल आ रही है नैना राजपूत जी, प्लीज़ टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज़ पिक अप द कॉल। नैना